अगर आप किसी ज़रूरी काम से घर से बाहर जा रहे हैं या ऐसे भी घर से बाहर जा रहे हैं और आपको छींक आ जाए या आपके सामने कोई छींक मार दे तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपने हनुमान जी का ध्यान करते हुए आंखें बंद करके 3 बार सांस लेना और छोड़ना है और उसके बाद आप अपना राइट पैर आगे बढ़ा करके यानी कि दाहिना पैर आगे बढ़ा करके निकल जाएं। कोई चिंता की बात नहीं है। लाइक एंड शेयर। ऐसे ही इम्पॉर्टेंट टिप्स और ट्रिक्स के लिए सब्सक्राइब इनक्रेडिबल रेमेडीज। थैंक यू।